गुड आफ्टरनून, आई एम अनिल अग्रवाल, फॉर्मर चीफ मैनेजर पंजाब नेशनल बैंक. नाउ ऑल द थ्री मेजर रिजल्ट्स ऑफ ऑफिसर लेवल एग्जाम आर नाउ आउट. IBPS RRB ऑफिसर, IBPS PO, SBI PO. नाउ सम ऑफ यू हैव क्लियर्ड ऑल द थ्री एग्जाम्स, अदर्स हैव क्लियर्ड टू एग्जाम्स, सम हैव क्लियर्ड वन एग्जाम. And there are many candidates, those have not cleared any of these examinations. So there is a demand that now we should focus on IBPS RRB office assistant as well as IBPS clerk examination, main preparation also. More specially, those have not cleared either of the pre-examination of officer. Now they should straightforward move to clerical level exams and start preparing from day one, irrespective of their performance in pre-examination. So we have started this series yesterday. We covered IBPS clerk yesterday. Today we will cover IBPS RRB office assistant. So alternate days we will cover these two clerical exams till the main examination date. Initially we will cover these videos in evening. And the moment officer level main exams are over, we will shift these videos to morning session. Because we have to cover up both things. We have to cover the officer level main examination also and clerical level main examination also. So today you will attempt mock test number 3 from the link that is available in description and comment column. So I have suggested you a very good mock test. Most of you have already subscribed to it. And if you have not subscribed till today, take annual plan today. And from that annual plan, not only you will get 2020 mock tests, you will be getting all the 21 examination mock tests also as and when notifications will come. Because validity will be 1 year from the date of subscription. So today you will cover third mock test from IBPS RRB office assistant set. After attempting this mock test, you will note down your weak areas. After noting this weak areas, you will make your timetable and start working. First hour you will spend on language, Hindi or English, half an hour rest, 1 hour on quant, half an hour rest, 1 hour on reasoning, half an hour rest. Then comes current affairs. For this examination, you must cover from September 20. Current affair from September 20. For that, you should take two plans. One is July 20 to December 20. Another is 2021 plan. The link of a very good current affairs source I have provided you in description column. Use coupon code AA03 to get 10% discount and subscribe these two plans. Many of you have already subscribed it. Start reading from it. You must spend 1 hour on reading current affairs from September 2020. Then take rest of 1 hour, half hour, and now watch 10 videos from banking, financial and economic awareness. And then after taking half an hour rest, you must spend half an hour on computer awareness. This should be your pattern. Iske ilav, so God bless you. Ab yehi baatein ab Hindi mein karenge. SBI PO result aa gaya, IBPS RRB officer result aa gaya tha. Uske baad IBPS PO result aa gaya tha. Ab kuch subscriber hai jinke tino exam pass ho gaye. तो उनको ऑफिसर लेवल मेन की तैयारी करते रहना है. कुछ लोगों के दो हो गए, कुछ का एक हो गया. तो ये जो सेट ऑफ सब्सक्राइबर्स हैं वो ऑफिसर लेवल मेन एग्जामिनेशन की तैयारी करेंगे और इस वीडियो को नहीं फॉलो करेंगे. पर जिन लोगों का ये तीनों एग्जाम नहीं हुए हैं उनको इमीडिएटली अपना फोकस क्लरिकल लेवल एग्जाम्स के मेन पे शिफ्ट कर देना चाहिए. और आपकी डिमांड पे हमने कल से क्लरिकल लेवल एग्जाम्स के मेन की तैयारी शुरू कर दी है. अभी कुछ दिन हम ये वीडियोस इवनिंग में डालेंगे अल्टरनेट डे. एक दिन हम IBPS क्लर्क को कवर करेंगे,
एक दिन हम IBPS RRB ऑफिसर ऑफिस असिस्टेंट को कवर करेंगे। जैसे ही ऑफिसर लेवल हमारे मेन एग्जाम खत्म होते जाएंगे 29th से लेकर और 4 फरवरी तक, उसके बाद ये जो वीडियोस हैं हम शिफ्ट कर देंगे मॉर्निंग के अंदर। तो तब तक हम इवनिंग में डालेंगे, मगर जिन लोगों का ऑफिसर लेवल एग्जाम नहीं हुआ है वो इसको मॉर्निंग से अगले दिन मॉर्निंग तक जब तक नेक्स्ट वीडियो डलती है इस शेड्यूल को फॉलो कर सकते हैं। तो आज आपने 3rd मॉक टेस्ट अटेम्प्ट करना है IBPS RRB ऑफिस असिस्टेंट 2020 सीरीज से। बहुत ही बेहतरीन मॉक टेस्ट मैंने आपको सजेस्ट किया हुआ है, अधिकांश लोगों ने ये मॉक टेस्ट ले लिया है। जिन्होंने नहीं लिया है वो आज एनुअल प्लान सब्सक्राइब कर लें। जिनके पास कोई और मॉक टेस्ट भी है वो भी इसको सब्सक्राइब कर लें, आप मुझे कॉम्प्लीमेंट करोगे। अब मॉक टेस्ट अटेम्प्ट करने के बाद आपने ये देखना है कौन से क्वेश्चन आप नहीं कर पाए, कौन से क्वेश्चन आपके गलत हो गए, ये आपका वीक एरिया है। इन वीक एरिया को आप एक कॉपी पे नोट करेंगे और ये टॉपिक्स नोट करने के बाद आपने 1 घंटा लगाना है लैंग्वेज को, हिंदी या इंग्लिश को, आधे घंटे का रेस्ट देना है, 1 घंटा लगाना है क्वांट को, और क्वांट वाले सेशन में इन टॉपिक्स को आपने स्कूल लेवल की किताबों से पढ़ना है, फिर आधे घंटे का रेस्ट देना है, फिर रीजनिंग पे 1 घंटा लगाना है। इसके बाद आधे घंटे का आप ब्रेक देंगे और उसके बाद आ जाएंगे आप करंट अफेयर्स पे। करंट अफेयर्स सबसे एसेंशियल पार्ट है एग्जाम को पास करने के लिए। इसमें आपको सितंबर 20 से करंट अफेयर्स कवर करनी चाहिए। इसके लिए आप 2 प्लान सब्सक्राइब कर लीजिए, जुलाई 20 से दिसंबर 20 वाला और 2021 वाला। AA03 आप कूपन कोड यूज कर लीजिए, 10% आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। लिंक मैंने इस सोर्स का आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, बहुत ही बेहतरीन ये सोर्स है, इसको इस्तेमाल करिए। आधे घंटे का फिर गैप दे दीजिए, फिर 10 वीडियोज आप बैंकिंग फाइनेंशियल इकोनॉमिक अवेयरनेस की कवर कर लीजिए। लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया, फ्री ऑफ कॉस्ट है ये सारी वीडियोस। और इसके बाद आप आधा घंटा लगा लीजिए कंप्यूटर्स को। तो अगर आप सिस्टमेटिक वे से तैयारी करते जाते हैं, अभी से तैयारी करते चले जाते हैं, तो आप मेन का पेपर निकाल सकते हैं। काफी लोग चिंतित तो रहते हैं कि मेरा क्या रिजल्ट होगा और वो टाइम गंवाते रहते हैं। रिजल्ट की आप चिंता मत करिए, अभी से आप मेन की तैयारी करिए, क्योंकि होता क्या है जैसे ही रिजल्ट आता है फिर हमें लगता है आप इतने कम दिन में कैसे करें, क्योंकि जो भी आप पढ़ेंगे आपका बेकार नहीं जाएगा। मान लो आपका नहीं भी हुआ प्री इस बार, तो यही तैयारी आपके SBI जूनियर एसोसिएट 2021 में काम आएगी, यही तैयारी आपके SBI PO में काम आएगी 2021 में। तो बिना टाइम खराब किए हमें रेगुलर पढ़ाई करनी चाहिए, चाहे इस साल हमारा एग्जाम निकल जाए चाहे 2021 वाला निकल जाए। अभी तो 20 वाले चल रहे हैं ये एग्जाम, ये पोस्टपोन। सो गॉड ब्लेस यू ऑल।